दोस्तों, भारत में एक ऐसा वाटरफॉल है इसके पानी में एक बूंद से आपके सारे रोग खत्म हो सकते हैं। उत्तराखंड के बद्रीनाथ से 9 किलोमीटर दूर में स्थित वसुधारा वाटरफॉल। उस वाटरफॉल के बारे में कहा जाता है कि इस वाटरफॉल के पानी के एक भी बूंद किसी पापी इंसान पे नहीं गिरता है। अगर कोई पापी इंसान इसके पास आ जाए तो ये वाटरफॉल के पानी फ्लो होना बंद हो जाता है। और कहा जाता है कि अगर इस वाटरफॉल के पानी किसी पर भी एक बूंद भी गिर जाए, समझ लीजिएगा ये बहुत पुण्य व्यक्ति है। और कहा जाता है कि इस वाटरफॉल के पानी 400 फीट ऊंचाई से गिरता है और वो जब गिरता है बहुत सारी चमत्कारी वस्तुओं को छूकर गिरता है। इसीलिए कहा जाता है कि इस पानी के एक भी बूंद आपके सारे रोग मिटा सकता है। और आप इसके बारे में क्या बोलते हो ये कमेंट में बताइए। और वीडियो अच्छा लगा चैनल का सब्सक्राइब कीजिए।